ਉਹ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਅਤੇ ਕਾਂਗਰਸ ਹੀ ਹੈ। ਉਹ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਦੋਨਾਂ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਵੀ ਇਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਡਟਵਾ ਸਟੈਂਡ ਨਹੀਂ ਲੈ ਸਕਦੇ। ਸਿਰਫ ਉਹ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਉੱਲੂ ਬਣਾਉਣ ਲਈ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੱਖਾਂ ਪਰਦਾ ਪਾਉਣ ਲਈ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਬੰਬਾਸਟਿਕ ਬਿਆਨ ਦਿੰਦੇ ਆ। ਇੱਥੇ ਅੱਗ ਲੱਗ ਜਾਏਗੀ, ਅਸੀਂ ਖੂਨ ਦੀ ਨਦੀਆਂ ਵਿਆ ਦਾਂਗੇ, ਕਿ ਕਤਰਾ ਦੇ ਦਾਂਗੇ, ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਜਾਣ ਦਿਆਂਗੇ। ਉਹ ਜਿਸਲੇ ਗੱਲ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚਦੀ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ, ਉਹ ਦੇਖਦੇ ਨਹੀਂ। ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਚਾਹੇ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਹੈ, ਮੋਦੀ ਦੇ ਮੱਦੇ ਨਜ਼ਰ ਇੱਕੋ ਸਿੱਕੇ ਦੇ ਦੋ ਪਹਿਲੂ ਹੈ। ਐਗਜੈਕਟਲੀ ਉਹੀ ਹੈ ਜੀ, ਬਿਲਕੁਲ ਉਹੀ ਹੈ। ਸਿਰਫ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਲੈਂਗੁਏਜ ਡਿਫਰੈਂਟ ਹੈ। ਉਹ ਜਰਾ ਜਿਹੜੇ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਵਾਲੇ ਉਹ ਸੰਭਲ ਕੇ ਬੋਲਦੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਸਮਝਦੇ ਅਸੀਂ ਸੈਂਟਰ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਹੈ, ਸਾਡੀ ਕਿਸੇ ਬੀਬੀ ਨੂੰ ਨਾ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਦੇਵੇ ਮੋਦੀ। ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਅਮਰਿੰਦਰ ਹੈ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਅਸੀਂ ਕਈ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ ਪੰਜਾਬ 'ਚ, ਹੋਰ ਐਸ ਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ 'ਚ ਇੰਨੀ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਬਣਾ ਕੇ ਰੱਖੋ, ਬਾਕੀ ਗੱਲਾਂ ਤਾਂ ਆਉਂਦੀ ਜਾਂਦੀ ਰਹਿੰਦੀਆਂ, ਸਰਕਾਰ ਬਚਾ ਕੇ ਰੱਖੋ ਜੀ। ਉਹ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਦਾਅਵੇ ਨਾਲ ਕਹਿ ਦਿੱਤੇ ਕਿ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਕੋਈ ਜੇ ਕੋਈ ਐਂਟੀ ਪੰਜਾਬ ਕੋਈ ਸੈਂਟਰ ਵੱਲੋਂ ਅਸਤੀਫਾ ਆਇਆ ਜਾਂ ਕੋਈ ਐਂਟੀ ਪੰਜਾਬ ਕੋਈ ਫੈਸਲਾ ਆਇਆ ਤਾਂ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਇਸ 'ਤੇ ਸਿਰਫ ਵਿਖਾਵਾ ਕਰਕੇ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਬਹਿ ਜਾਣਾ ਔਰ ਗੱਡੀ ਅੱਗੇ ਤੋਰ ਲੈਣਾ। ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਜੇ ਕੇਂਦਰ ਤਹੱਈਆ ਕਰਕੇ ਬੈਠਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨੇ ਆਪਣੇ ਏਜੰਡਿਆਂ ਨੂੰ ਲਾਗੂ ਕਰਾਉਣਾ ਅਤੇ ਹੁਣ ਐਸ ਵਾਈ ਐਲ ਦਾ ਏਜੰਡਾ ਲਾਗੂ ਕਰਾਉਣ ਦਾ ਵੇਲਾ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਮੋਦੀ ਸਰਕਾਰ ਸਮਝਦੀ ਹੈ ਵੀ ਸਾਡੇ ਲਈ ਆ ਗਿਆ। ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਕੇਂਦਰ ਦੇ ਮੋਦੀ ਦੇ ਫੈਸਲੇ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰ ਸਕੇਗੀ, ਮੁਕਾਬਲਾ ਕਰ ਸਕੇਗਾ ਪੰਜਾਬ ਕੇ ਨਹੀਂ? ਗੱਲ ਇਹ ਕਿ ਇਹਦੇ 'ਚ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ ਕਿ ਜੋ ਸਾਡੀਆਂ ਰਾਜਸੀ ਪਾਰਟੀਆਂ ਪੰਜਾਬ ਦੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਾਰਗੁਜ਼ਾਰੀ ਪੰਜਾਬ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਮੁੱਦਿਆਂ 'ਤੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਬੜੀ ਦੋਗਲੀ ਕਿਸਮ ਦੀ ਰਹੀ ਹੈ। ਔਰ ਜੇ ਅਸੀਂ ਕਹੀਏ ਕਿ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ, ਅਸੀਂ ਇਹ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰੀਏ ਕਿ ਜੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਕੋਈ ਕੁਰਬਾਨੀ ਦੇ ਉਹ ਕੋਈ ਦੀ ਸਮਰੱਥਾ ਰੱਖਦੇ ਨੇ ਜਾਂ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਲਈ ਕੋਈ ਬਹੁਤ ਕੁਰਬਾਨੀ ਕਰਨ ਲਈ ਤਿਆਰ ਹੋਣਗੇ, ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ। ਕਿਉਂਕਿ ਬਿਲਕੁਲ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ, ਜਦੋਂ ਸ਼ੇਖਾਵਤ ਜਿਹੜਾ ਰਾਜਸਥਾਨ ਦੇ ਮੰਤਰੀ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਿਆਨ ਹੀ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਐਸ ਵਾਈ ਐਲ ਪਹਿਲਾਂ ਬਣਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਫਿਰ ਮੀਟਿੰਗ ਕਰਨ ਦੀ ਤਾਂ ਗੁੰਜਾਇਸ਼ ਕੋਈ ਰਹਿ ਨਹੀਂ ਗਈ। ਸ਼ੇਖਾਵਤ ਨੇ ਤਾਂ ਦੱਸਤਾ ਫੈਸਲਾ ਕਿ ਐਸ ਵਾਈ ਐਲ ਪਹਿਲਾਂ ਬਣਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਮੈਨੂੰ ਜੋ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਮੀਟਿੰਗਾਂ ਦਾ ਪਰਪਸ ਸਿਰਫ ਇਹ ਵੇ ਕਿ ਸਾਰੀਆਂ ਧਿਰਾਂ ਨੂੰ ਨਹਿਰ ਬਣਾਉਣ ਲਈ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ ਜਾਏ, ਹੋਰ ਕੋਈ ਪਰਪਸ ਨਹੀਂ। ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਦਾ ਵਰਡਿਕਟ ਵੀ ਇਹੋ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਨਹਿਰ ਬਣਾਉਣੀ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਗੱਲਬਾਤ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਕਰੋ, ਹੋਰ ਦੂਜਾ ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਨਜ਼ਰੀਆ ਦੀ ਡਿਬੇਟ, ਜਗਤਾਰ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਵੱਲੋਂ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ। ਸਤਲੁਜ ਜਮਨਾ ਲਿੰਕ ਨਹਿਰ ਦੇ ਮੁੱਦੇ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰ ਮੁੜ ਕੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਚੁਣੌਤੀ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਲਿਆ ਕੇ ਖੜਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਇਹ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਤਰਾਸਦੀ ਕਹੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਹਿੱਕ ਅਤੇ ਲਕੀਰ। ਇੱਕ ਵਾਰ ਅੰਗਰੇਜ਼ਾਂ ਨੇ ਉਸ ਵੇਲੇ 1947 'ਚ ਖਿੱਚੀ ਜਦੋਂ ਮੁਲਕ ਦੋ ਟੋਟਿਆਂ ਦੇ 'ਚ ਵੰਡਿਆ ਗਿਆ, ਉਹ ਚੀਜ਼ ਅੱਜ ਤੱਕ ਪੰਜਾਬੀ ਭੁਲਾ ਨਹੀਂ ਸਕੇ। ਦੂਜੀ ਲਕੀਰ ਸਾਡੇ ਆਪਣੇ ਹੀ ਹੁਕਮਰਾਨਾਂ ਨੇ ਐਸ ਵਾਈ ਐਲ ਦੇ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਹਿੱਕ 'ਤੇ ਖਿੱਚੀ ਹੈ। ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਚੁਣੌਤੀ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲਈ। ਤਤਕਾਲੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਇੰਦਰਾ ਗਾਂਧੀ ਨੇ ਚਾਂਦੀ ਦੀ ਕਹੀ ਨਾਲ ਐਸਾ ਟੱਕ ਲਾਇਆ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਅਤੇ ਦਿੱਲੀ ਦੋਨੇ ਹੀ ਲਹੂ ਲੁਹਾਣ ਹੋ ਗਏ। ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਨੇ ਠੀਕ ਹੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜੇ ਐਸ ਵਾਈ ਐਲ ਬਣੇਗੀ ਤਾਂ ਪੰਜਾਬ ਜਲ ਉੱਠੇਗਾ। ਸਾਡੇ ਦੇਸ਼ ਅੰਦਰ ਨਫ਼ਰਤ ਦੀਆਂ ਲਕੀਰਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਬਹੁਤ ਖਿੱਚੀਆਂ ਜਾ ਚੁੱਕੀਆਂ। ਦਰਿਆਈ ਪਾਣੀਆਂ ਦੀ ਵੰਡ ਦੇ ਮੁੱਦੇ 'ਤੇ ਜਾਇਜ਼ਾ ਲੈਣ ਦੇ ਲਈ ਜ਼ਮੀਨੀ ਹਕੀਕਤਾਂ ਦੇ ਮੱਦੇਨਜ਼ਰ ਦੋਸਤਾਨਾ ਪਹੁੰਚ ਅਪਣਾਉਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ। ਮੈਂ ਡਿਬੇਟ 'ਤੇ ਜਾਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦੇ ਲਈ ਉਸ ਤੱਥ ਨੂੰ ਵੀ ਸਾਹਮਣੇ ਲਿਆਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਸੰਤ ਹਰਚੰਦ ਸਿੰਘ ਲੌਂਗੋਵਾਲ, ਅੱਜ 20 ਅਗਸਤ ਹੈ, ਇਸੇ ਦਿਨ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹੱਤਿਆ ਹੋਈ ਅਤੇ ਗੱਲ ਜੁੜਦੀ ਹੈ ਜਾ ਕੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਉਸ ਅੰਗਾਰਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ, ਉਸ ਚੁਣੌਤੀ ਦੇ ਨਾਲ। ਇਹਨਾਂ ਸਾਰੇ ਮੁੱਦਿਆਂ 'ਤੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਪੈਨਲ 'ਤੇ ਚਰਚਾ 'ਚ ਇਸ ਵੇਲੇ ਸਾਡੇ ਕੱਦਾਵਾਨ ਮਹਿਮਾਨ ਪੱਤਰਕਾਰ, ਸੀਨੀਅਰ ਜਰਨਲਿਸਟ, ਬੁੱਧੀਜੀਵੀ ਜੁੜ ਚੁੱਕੇ ਹੈ, ਹਰਕਮਲਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਇਸ ਪ੍ਰਾਸ਼ਰ, ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਮਨਜੀਤ ਸਿੰਘ, ਤਿੰਨੇ ਮਹਿਮਾਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਪੈਨਲ 'ਤੇ ਆਉਣ ਲਈ ਜੀ ਆਖਦਾ, ਵੈਲਕਮ ਕਰਦਾ। ਹਰਕਮਲ ਜੀ, ਪਹਿਲਾ ਸਵਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਲੈਣ ਲੱਗਿਆ, ਸਤਲੁਜ ਜਮਨਾ ਲਿੰਕ ਨਹਿਰ ਦਾ ਮੁੱਦਾ। ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਨੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਆਦੇਸ਼ ਦਿੱਤਾ ਲਿੰਕ ਨਹਿਰ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਲਈ,
पंजाब की दलील है कि लिंक नहर तो पहला क्यों ना दरियाई पानिया का जायजा लिया जाए कि पंजाब के पल कुछ किसी देने लिए है भी कि नहीं है, क्यों नहीं पंजाब की गल मनी जा रही? केंद्र बेईमान है जां समुचिया राजनीति रही बेईमान है पंजाब दे नाल? जी कमल जी किवें देखते हो इस मुद्दे से? जगतार जी असलीयत यह कि देश की कौमी सरकार भी बेईमान है, कौमी सरकार वालों बनाए गए अदारे भी बेईमान ने, पंजाब नूं इंसाफ देने दे विच किसी की कोई दिलचस्पी नहीं। और अफसोस वाली गल है जिहड़ा साडा अज दा मौजूदा पंजाब है, इत्थे तुसीं कह सकते हो बड़ी वड्डी परसेंटेज उन्हां लोकां दी है जिहड़े पाकिस्तान दे विच अपनियां जमीनां जायदादां घर व्यापार सब कुछ छड के आए, अपने परिवारक मैंबर भी कतल करवा के आए, लखां लोग उस घल्लूघारे च मारे गए और उन्होंने एक किस्म का नवा जीवन इत्थे आके शुरू किया। किसान भी ने उन्होंने बहुत सारे उन्होंने लोगों नूं भी तुसीं देखो कि अज इंसाफ देश की सरकार देने नूं इस मुद्दे से तैयार नहीं। पंजाब का यह लॉजिक के पहला तुसीं ये डिसाइड करो कि साडा अवेलेबल पानी किन्ना हैगा, और एक कानून बनिया होया इंटरनेशनल कानून हैगा कि हर 25 साल बाद तुसीं पानी दा जो अवेलेबिलिटी है उन्हों नवें सिरे तो तुसीं उन्हों तय करो। असीं एक 40 साल पुरानी फिगर लैके उन्हों लगे हुए ने जदों कि पानी की अवेलेबिलिटी ऑलरेडी काफ़ी घट गई है। कैप्टन अमरिंदर सिंह ने इस मीटिंग दस्या भी हैगा कि जी जो साड़ी पानी की अवेलेबिलिटी पहला सी वो अज नहीं हैगी, उहदे नाल पानी घट गया है। BMB आप मन रही है क्योंकि जो जिन्हें हेडवर्कस ने वो सारे सेंटर गवर्नमेंट के कंट्रोल ने, पता उन्होंने लगता है पानी कि आ रहा कि नहीं आ रहा। BMP दी अपनी रिपोर्ट्स जिहड़ियां ने वो भी ये कह रही हैं कि पानी घट रहा है, लेकिन फिर भी कोई मनन तैयार नहीं है। हुण जिस तरह जी मीटिंग हुई है दो दिन पहला सेंट्रल जो मंत्री से वो राजस्थान का है, हालांकि वो भी बड़ी गलत गल है कि राजस्थान एक इंटरस्टड पार्टी ये जिन्हों धक्के पानी दिता गया सी, उन्होंने मिनिस्टर उस नैगोसीएशन का इंचार्ज बनाया हुआ और राजस्थानी मिनिस्टर यह कहता है जी कि तुसी नहर पहला बना लो, बाकी इशूज बाद च डिसाइड होंगे रहेंगे और पानी का किन्ना पानी किनू देना वह फैसला बाद च हो जाएगा। मैनू दसो ये की लॉजिक है जे कल नहर च पाने लिए पानी मिले ना हरियाणे नू देने लिए पंजाब कोल पानी ना हो ते तुसी 200-400 करोड़ रुपया नहर से ला के बह जाओ, उस च की अकलमंदी होगी? उस च दो गल्लां नजर आउंदियां, जां ते इह वे कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया धक्के दे नाल गुंडागर्दी दे नाल पंजाब तो पानी लैके जाना चाहती है, समझते ने करा नहर बन जाए फिर असीं इह धक्के दे नाल पंजाब तो पानी खोलांगे। अदरवाइज मैनू इह गल नजर नहीं मतलब समझ नहीं पै रही कि इहदा की कारण हो सकता कि नहर पहला बना लो पानी बाद च देखांगे कोई है कि नहीं है। ऑलरेडी जिहड़ियां फिगर्स दित्तियां कैप्टन अमरिंदर सिंह ने मैं बड़ा हैरान हाँ, हरियाणे दे कोल साडे नालों पानी दी अवेलेबिलिटी इस वेले ज्यादा हैगी है, जिहड़ी फिगर्स कैप्टन अमरिंदर सिंह ने उत्थों दित्तियां 12.48 MAF पानी अवेलेबल इस वेले हरियाणे कोले दरियाई, और पंजाब दे कोल हैगा 12.42। साडे कोल पानी उन्हां नूं घट है इस वेले, उह ज्यादा पानी यूज कर रहे हैं जी। उहदा रीजन इह है कि उन्हां कोल यमुना हैगी है, यमुना भी उसे बेसन का हिस्सा सी, जॉइंट पंजाब का हिस्सा सी, लेकिन उन्हों उन्होंने वंड च शामिल ही नहीं किया है। पंजाब गवर्नमेंट लगातार ये मंग करती आई है कि जो तुसी दरियाई पानी वंडने ने जॉइंट पंजाब दे उन्होंने यमुना भी शामिल सी, यमुना शामिल करके तुसी पानी वंडो, लेकिन उन्होंने कुछ सुनने तैयार नहीं, ना कोई अदालत सुनने तैयार हैगी है, ना कोई गवर्नमेंट सुनने तैयार हैगी है। मेरे कल सुप्रीम कोर्ट च पंजाब गवर्नमेंट ने अर्जी पाई सी बहुत पहला जाके कि जी साढ़े पानी पहले डिसाइड किए जाने के अवेलेबल पानी किन्ना है, उसे तो सुनवाई नहीं हुई, किसी ने उन्हें सुनिया ही नहीं है, 10 साल हो गए ने कोर्ट पई अर्जी किसी ने उत्ते सुनवाई नहीं की। और हैरानी की गल हैगी है कि तुसी देखो कि मगरली जिहड़ी अकाली सरकार सी उन्होंने ये जमीन जिहड़ी लई गई सी वो डी नोटिफाई करती, उहदा रीजन एक ऑलरेडी लॉ बनिया होया कोर्टां दे डिसीजन ने कि जिहड़े कम लई कोई जमीन प्राप्त की जाती है जे उन्हों कुछ फिक्स सालों के जे उहदे लई यूटिलाइज नहीं किया जाता तो वह जमीन वापस जी जिहड़े किसान ने जिन्हां तों लई गई उहनूं वापस की जाए, ये सारे केसां च ये इंप्लीमेंट हो रहा है। हुण ये जमीन SYL दी सी इन्ने लंबे समय तो लैके बैठे हुए हैं, यूज हो ही नहीं। पंजाब गवर्नमेंट ने जिहड़ी कैप्टन
अमरिंदर तो पहला सरकार सी अकाली भाजपा उन्होंने डी नोटिफाई करके ये जमीन के इंतकाल ओरिजिनल जिहड़े किसान सी उन्होंने नाँ ते करते उहदे तो तीन दिन बाद सुप्रीम कोर्ट ने एक ऑर्डर किया कि जी स्टेटस को असीं इहदे ते कर रहे हैं बिल्कुल कोई इहदे च तब्दीली नहीं होगी। हुण जिहड़ा तीन दिन बाद स्टेटस को होया स्टेटस को दा मतलब ते हैगा कि जिहड़ी डी नोटिफाई हो गई वो हो गई जां ते उह स्टेटस को पहलां दा होया हुंदा डी नोटिफाई करन तों। मैनूं लगदा कि इहदे च हुण इहो जिहियां कानूनी गुंझलां इन्नियां हो गईआं हालांकि उन्होंने सुनने को भी तैयार नहीं है और ये जी नहर भी हैगी मैं लगता है कि इनू बनाने लिए घट्टो घट अज की डेट च 400-500 करोड़ रुपया लगाना पेगा। रीजन बीइंग सारी नहर नवे सिरे तो बनानी पेगी जे किसी ने बनानी हो और बहुत 1.5-2 साल का काम होगा घट्टो घट। हरियाणे च भी जी कंपलीशन हैगी कहते काफ़ी हद तक घट गई है पंजाब का भी तकरीबन घट गया कई थावां ते किसानों ने खेती करनी भी शुरू करती है उस जमीन को पदरा करके। So, मेरे ख्याल दे विच ये अपने आप च एक बहुत वड्डा विवाद शुरू करन वाली गल होएगी एक सरहदी सूबे दे विच अग लाने वाली गल होएगी जे कोई इहो जी गल। लेकिन सुप्रीम कोर्ट का जो एटीट्यूड नजर आ रहा वो कहते जी कि या तो तुसीं फैसला करो पानी देने का आपस वंडन का नहीं तो असीं तो साडा फैसला कि नहर बनाओ असीं तो अपना फैसला इंप्लीमेंट करवाउणा है। मैनूं लगता कि साडे देश च ये भी बड़ी एक अफसोसनाक गल हैगी कि अदालतां जिहड़ियां हैगियां उन्होंने कोई किंतु परंतु नहीं हो सकती वो फैसला ठीक करन गलत करन जो मर्जी करन तुसीं उन्होंने किंतु परंतु नहीं कर सकते और इसे गल का सुप्रीम कोर्ट फायदा उठा रही है ना वो किसी की सुन रहे ने पंजाब के इस मस बहुत इंपॉर्टेंट मसले के उत्ते। पर मैनूं यह समझ नहीं पै रही कि एक होस्टाइल टैरिटरी जिहड़ा हैगा जो एक स्टेट एक काम लई तैयार नहीं हैगी पंजाब का किसान पंजाब के लोग बिल्कुल इस गल लई तैयार नहीं हैगे कि उन्हां दा होर पानी हरियाणे नूं जाए उन्हां नाल धक्का होए हरियाणे दा कुछ हिस्सा नहीं बनता तो उन्हां नूं किवें पानी दिता जा सकता। मैनूं समझ नहीं पै रही कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की महसूस कर रही है कि वो समझते हैं कि जिवें जम्मू कश्मीर के लोगों नूं दबा के उन्होंने दबाता गया या होर जिहड़े जिवें राम मंदिर का उन्होंने जबरदस्ती फैसला करा लिया या जो फैसले करा के सारा कुछ कर लिया है ये पंजाब च भी ये जो इशू हैगा वो समझते हैं कि असं जबरदस्ती करके करवाना चाहते हैं पर यह सरहदी सूबे के माहौल में एक किस्म का खराब करने वाली गल होगी और परमानेंट इतने अस्थिरता लियाने वाली गल होगी। बिल्कुल जिहड़ा गा हरकमल जी बहुत वड्डी गल तुसीं कीती है। प्रश जी जो हरकमल जी ने कमेंट्स किए है पिछलियां जिहड़ियां जिदां तत्कालीन प्रधानमंत्री का जिक्र किया इंदिरा गांधी जिस तरीके उन्होंने अपनियां सरकारां तों अंगूठा लगा के फैसले करवाए मुहम्मद तुगलकी फैसला हुण जे पानी नहीं तो SVL कादे लई पंजाब दे अंदर पहले ही इस मुद्दे ते आपां उस ते जाइए तो बहुत लंबी गल हो सकती है। तुहानूं याद करवाउणा कि मैं SVL ते धर्म युद्ध मोर्चा इसे मामले ते सारे बखेड़े शुरू होए सी ते जे हुण सरकार कह रही है कि पहलां SVL दे बनाउण तों पानियां दा फैसला हो जाणा चाहीदा है इस मुद्दे ते केंद्र दा जिहड़ा वतीरा उहनूं सालस बन लई भी कहा गया ते केंद्र हुण तमाशबीन बन के कदे पंजाब नूं कह रहा कदे हरियाणे नूं कह रहा कि आओ बैठ के मीटिंगां करिए ते एंडे हुंदा कि जी बड़ियां सद्भावना दे नाल मीटिंगां होईआं इन्हां सद्भावना दा मीटिंगां दा सिट्टा कि पंजाब दे लई बहुत वड्डी बेचैनी च निकलण वाला प्रशा जी किवें देखदे हो? जगतार जी मैं समझदा हां कि इह जिहड़ा इशू है पंजाब लई बड़ा ही संवेदनशील ते गुंझलदार मसला है और पिछले 4 साल तों तड़कदा आ रहे हैं और इहदा जन्म उस वेले होया जिले पंजाब की वंड जिहड़ा पुनर्गठन होया भाषा के आधार से और पंजाब दे विचों हरियाणा जिहड़ी स्टेट है वह इत्थे जन्मी और उस तो बाद जिहड़े दोनों के जिहड़े एसेट्स ते लायबिलिटी सी वह 60-40 के रेशो दे विच वंड किए गए। हुण हरियाणा इसी चीज़ को लैके कह रहा है कि साडा पंजाब के पानियों में 40% जिहड़ा हिस्सा है वह सानू दिता जाए लेकिन पंजाब का जिहड़ा बार बार यही स्टैंड है कि हरियाणा जिहड़ा है वह रेफरेंडम स्टेट के जिहड़ा प्रिंसीपल है वह आधार से वह कोई हिस्सा नहीं बनता। हुण क्वेश्चन है कि यह इशू 54 साल तो लटकता आ रहा है यदा कोई हल निकलेगा नहीं निकलेगा क्योंकि पंजाब ने इस इशू को लैके और होर दे नाल जिहड़े इशू है उन्होंने लैके बड़ा संताप पुज गया और पंजाब की जनता जिहड़े है इहो जिहे उस तों थक चुकी है। हुण हालत यह है कि इन्ने सालों का लड़का लड़का मामला इन्ना गुंझदार हो रहा है कि हाले तक यही नहीं फैसला हो रहा कि पंजाब के इस SVL लई कोई पानी अवेलेबल है कि नहीं है।
पहले जिले शुरू के बिल्कुल किया गया सी कि 7.2 बिलियन एकड़ फीट जिहड़ा पानी है वो अवेलेबल होएगा और दोनों पंजाब दे हरियाणा दे विचों वंडिया जाएगा। उस तो बाद जिहड़ा है पंजाब दी है आर्गूमेंट हैगी है कि जे चे पानी का फ्लो घट गया तो अवेलेबिलिटी भी घट गई है। इन एनी केस पंजाब दे विच पानी की कंजप्शन खेतीबाड़ी लिए बहुत ज़्यादा है तो ये कोई भी पानी अवेलेबल नहीं है जो हरियाणा दिता जाए। हुण यह बॉल जिहड़ी है सेंटर ने भी अपने को ला के सुप्रीम कोर्ट से गल पा दी है और सुप्रीम कोर्ट जिहड़ा हुण इस गल से तुर पिया है कि जी पहले आपां नहर बना लीए और उस तो बाद देखांगे कि पानी का जिहड़ा है वंड हैगी है नहीं हैगी किन्ने हैगी है। ये नाल नाल एक भी गल है कि पंजाब हरियाणा की इस लड़ाई के विच पंजाब दे विचों पानी जिहड़ा हैगा वह पाकिस्तान च भी आया जा रहा है क्योंकि अगर वह पानी रोक के भी आपने इस्तेमाल कर लिया तो इतने दी स्टेटा लई वो इस्तेमाल हो सकता है। जगतार जी एक मिनट में जी होर गल सर बिल्कुल तुसी अपनी गल भी करो जिदा तुसी गल करदे हो पाकिस्तान नू पानी जान दी ये भी प्रपोजल है कि जिहड़े हिमाचल तो पानी आ रहा है जिस तरह पाकिस्तान नू अगे जा रहा है अगर हिमाचल च डैम बन जाते हैं तो उस पानी नू रुकिया जा सकता है वो पानी का हिस्सा पंजाब नू भी मिल सकता है हरियाणा नू भी मिल सकता है तो जमुना का शेयर जो कर लिया जाए तो जरूरत नहीं पेगी इस वेल की। जी प्राशी जी तुसी अपनी गल कर रहे सी बिल्कुल बिल्कुल सही गल कह रहे हो तुसी। मेरा ये कहना है कि जिदा मेरे फादर दोस्त कमल ने हुणी दस्या के मोदी सरकार के एजेंडे से जिहड़ियां मेन आइटम है वो एक एक करके वो हल कर रहे हैं चाहे वह आर्टिकल 370 हो चाहे वह राम मंदिर हो। और एक थोड़ी याद होना वाजपेयी सरकार वेले एक प्रपोजल की जो प्लैन चली थी जिन्होंने कहते हैं भारतमाला भारतमाला प्रोजेक्ट के अंडर हिंदुस्तान दिया सारिया नदियों को एक दूजे के नाल नहर के जरिए जोड़ा जाना सी और दरियावां नूं जोड़न दा जी जी बिल्कुल और उस आर्गूमेंट यह दसा जाता है कि हिंदुस्तान एडा वड्डा देश है और इत्थे जिहड़ी कुदरत दी इन्नी नियमत है कि हर जगह पानी और लेकिन वड्डा देश है एक पासे हड़ आ रहे हैं दूजे पासे सोका पिया होया तो इस समस्या नूं हल करके सारिया नदियों नूं जोड़ा जाए। अगर उस स्कीम के तहत पंजाब नूं भी इसका कोई फायदा होवे हिमाचल दी नदियों च भी हिस्सा मिल जाए पंजाब च भी होवे और जिहड़ा पानी जाया जा रहा पाकिस्तान दे विच उहदा भी इस्तेमाल होवे और बहुत अच्छा है। लेकिन ये अपन सारे कट्ठे बैठ के इन प्रोजेक्ट के तौर पर देखना पड़ेगा। और जगतार जी एक गल मैं थोड़ा होर भी दसना चाहना है कि कुछ साल पहले मैं गुजरात के जाने का मौका मिलया और उत्थे एक जगह तो सानू प्रेस इन्फॉर्मेशन ब्यूरो वाले लैके गए थी उत्थे एक सैकड़ों साल पुराना एक मंदिर है और मंदिर के पहुँचने लई आपां 100-150 फुट जमीन के थले जाना पैंदा है। उत्थे वह कहा जाता है कि यह वो नदी जगह है जिथे सरस्वती नदी बहती थी और सरस्वती नदी जी है वो पानी के थले दब गई और जमीन के उत्थे रेता पै गई और उन्होंने यह कहना सी कि जो हरियाणा सरकार खट्टर सरकार ने सरस्वती नदी को पुनर्जन्म करने लिए जड़ा प्रोजेक्ट शुरू किया है वह तो सानू बड़ी बेसब्री नाल इंतजार है कि हो सकता है कि सरस्वती नदी का पानी हरियाणे तो साढ़े गुजरात तक पहुँचे। तुसीं यह देखो कि पानी की उम्मीद हर स्टेट लगाई बैठी है चाहे वह पंजाब होवे हरियाणा होवे राजस्थान होवे गुजरात होवे किथे दे किथे। और देखो जिहड़े पेशीनगोई करन वाले आ उन्होंने तो यह भी कहना है कि पानी हुण आने वाले दिनों में इन्नी कीमती चीज़ हो जाएगी कि नैक्सट वर्ल्ड वार वो पानी के उत्ते ही लड़ी जाएगी। तो मेरा ये विचार है कि यह मसला जिहड़ा है ऐसा गुंझलदार है और पंजाब हरियाणा नहीं सारिया स्टेटा अख लाई बैठी हैं और सेंटर नूं एज वैल एज सुप्रीम कोर्ट नूं इस पर जो भी कदम पटना है वह बड़ा सोच संभल के वो बड़ी संजीदा ढंग नाल चकना पएगा। जी प्राशी जी थैंक यू वेरी मच। प्रोफेसर मनजीत सिंह जी इस मुद्दे पर प्राशी जी ने गल की हरकमल जी ने कहा एक गल बड़ी साफ है कि पंजाब दे नाल जदों अन्याय की गल हुंदी है ठीक है दरियाई पानियां नूं आपां जोड़न दा कौमी पद्धर का मामला हैगा उहदे च बाकी दरिया भी आउणगे सारे जिहड़े हैगे ते उह इक वक्खरा बहुत वड्डा प्रोजैक्ट है लंबा लंबे समय का हैगा पर इस वेल दे उत्ते आपां क्योंकि स्पैसिफिक एजेंडा है सितंबर दे विच कहा गया कि बई जे तुसीं नहीं मन्नोगे सितंबर च अदालत ने अपना फैसला सुनाउण दी गल भी कीती है। जिहड़ी ये तलवार जिहड़ी लटक रही है प्रोफेसर मनजीत सिंह जी रिपेरियन की गल पंजाब बार बार करता है जे कमंतरी सिद्धांत होर गलों से लागू होंदे है तो पंजाब की लुट करन लई सिद्धांत बारे केंद्र जां जिहड़ियां सरकारां जिहड़ियां जिम्मेवार रहियां वह चुप क्यों रही इन्हां मुद्दों पर।
पहले तो मैं प्राचर जी की गल का जवाब दूंगा कि इतने सरस्वती दुबारा जी जी उदों भी वाजपाई वेले सी के सारिया नदियां एक करा जिस तरह बाकी सारिया चीजें जोड़ने की एक हाँ एक संविधान एक निशान एक भाषा एक एक का जो फार्मूला पढ़िया जाता ना वो सारे दिव्यावान का भी एक समुंदर बना ते मगरों की हालत करूंगी देश की यह नहीं राजा है वो फिर बाद चौचाल करता ये जिहड़ा सरस्वती दोबारा लाइव करके उस तरीके करना यह बिल्कुल एहो जी मूर्खता वाली गल आ कि जिवें बंदे पूछ ला के दोबारा बंदर बना हो चीजा इवॉल्व हो गई प्रोजेक्ट आरएसएस हर चीज पवित्र जल उस भाषा करना चाहती है और जो साइंस का लॉजिक है नहीं लेना चाहती रही गल मुद्दा छेड़िया ठीक है फैसला करके वो हल करना चाहते हैं धारा 370 का जिहड़ा राम मंदिर का की बिल्कुल राम मंदिर की तर्ज ते ये साडा केस जा रहा किवें जा रहा कि जो तुहानू याद है कि जो नहीं सी किसी तरीके नाल सैट आउंदा ते बाहरों शक ये हुंदा हालांकि प्रूफ कोई नहीं ये पोलिटिकल कंटेंजेंसी गई सुप्रीम कोर्ट लई फैसला इन्नी तरीक तक कर देना चाहिए और ताकि जिहड़ा जज ने हाँ जी तक फैसला हो जाऊगा उदो ये नहीं जी होना अक्टूबर तक शायद के उदो तक तुसी सारे जिहड़े आर्गूमेंट अपने खत्म करो जो उदो बाद तय कर देना गल हो गई सारी उदो बाद जिहड़ा अपने तौर पर जो दिता तो जिवें का फैसला आया उहदे बारे मैं इत्थे रिपीट नहीं करना चाहुंदा उहदा जिहड़ा उन्होंने लिया जिहड़ा लिया जाके लई उह वी आपां जाणदे आ इस पासे नूं साडियां कोर्टां ते जज साहिबान चल पए आ उन्होंने दोवें बारी पंजाब दीआं सारीआं पार्टीआं ने असैंबली दे विच 2004 दे विच भी अनालमेंट ऑफ पास्ट एग्रीमेंट कीता ते हालांकि उहदी लीगल वैलिडिटी कोई नहीं आ उहदी लीगल वैल्यू कोई नहीं हैगी ते 2000 दे विच जमीन आफ करके अकाली दल गवर्नमेंट ने कीता हुण इह दुबारा उसे तर्ज ते राम मंदिर दी तर्ज दे उत्ते इस केस नूं हैंडल मन लो कल फैसला सुप्रीम कोर्ट कर दें उन्होंने किसी ना किसी थले करवाया जाता है वो सीधा नहीं होगा इनडायरैक्ट होगा लालच होगा परसुएजन होगा दबा होगा जे इन्नी गल चक के प्रशांत भूषण सानू कहें कंटैम्प्ट होगी कंटैम्प्ट होगी अं तो सच बोलेंगे तो कहेंगे बिल्कुल कहेंगे जे इंजे करते हैं मैं जी गल कहना सब तो खतरनाक गल है कि जबरदस्ती से किस्म का पानी खोण की गल जिमें उ जबरदस्ती मंदिर पिछले 30 साल जा रहे थे तराशे जा रहे नहीं उराशे जा रहे थे यही हालत ये तो सफाई उधर बनी नहर खोदी हुई है धक्के लिया के आर्मी या किसी तरीके असं जोड़ देंगे कि रोकूगा जे इन्होंने दिमाग च यहो जहा कुछ आंप दिया हुआ ही कैप्टन अमरिंदर सिंह ने कहा आ कि खबरदार जे कोई यहो जहाँ दिमाग हो खो के लेंगे डब्बी च पाने वाली चीज़ नहीं है इतों बह के ही जाना लोगों के विचों की जाना खेतों के विचों की जाना यह ना कि दिमाग च रख ली बॉर्डर स्टेट हैगी है कश्मीर एक नवा पंगा नवा सिरे ना छेड़ लियो की गल सा थैंक यू प्रोफेसर एक मिनट एक मिनट माड़ी जी गल केस के तौर पर आप सिद्धू साहब दरबारा को जो 82 के इंदिरा गांधी समझौता जबरदस्ती बाम रोड से करवा लिया दूर के तौर पर उदो हर चीफ मिनिस्टर भी राज्य चीफ ने सारे आके लिखा होया हूँ लिखे हुए जी कोर्ट है कागज कर दी आ फैसला पंजाब के नाल इंसाफ के लैवल से रद तौर पर कि दबाव के तय होना तय नहीं कर मेहरबानी प्रेस साहब हुण लैने एक छोटी जी ब्रेक ब्रेक तो बाद आपां इसे मुद्दे ते आउने वापस इस वेल पंजाब दे सामने हिमालय की तरह किड्डी वड्डी चुनौती है गल करांगे इस मुद्दे ते निक्की जी ब्रेक दे बाद नज़रिया दी डिबेट दर्शकों का स्वागत हरकमल जी जिस नाजिक ते भावक मुद्दे ते जिहड़ा पंजाब दी होणी दे नाल जुड़िया हुआ मुद्दा मैं कहूँगा इस वेल सिर्फ नाम मात्र नहीं है
उस मुद्दे पर जो फैसला हो जा रहा अगले दिनों के अंदर जिदा का तुसी भी खदशा प्रगट किया साडे दूजे जिहड़े बुलारे उन्होंने भी गल की है कि लगता है जो केंद्र तहैया करके बैठा है कि उन्हें अपने एजेंडिया लागू करवाना तो हुण SYL का एजेंडा लागू करवाउण दा वेला लगता कि मोदी सरकार समझदी है भी साडे लई आ गया है। कैप्टन अमरिंदर की सरकार इहो जे केंद्र दे मोदी दे फैसले का सामना कर सकेगी मुकाबला कर सकेगा पंजाब के नहीं असी पानी दी इक बूंद बयानबाजी तो मीडिया तो बहुत दिती है अमली तौर पर किमें देखते हैं लगता है कि पंजाब स्टैंड कर पाएगा किसी गलत फैसले के खिलाफ। जगतार जी गल कि कोई शक नहीं कि जी जो साड़िया राजसी पार्टियां पंजाब दियां हैगियां उन्हां दी कारगुजारी पंजाब नाल संबंधित इहो जे मुद्दियां ते हमेशा ही बड़ी दोगली किस्म की रही है और इहो कारण सी कि ये मसले लगातार उलझते गए। जे मेरे ख्याल दरबारा सिंह ने किसे उस मौके इस्तीफा दे दिता हुंदा ना साइन करता और ना उस गल लई एग्री करता कि शायद अज हालात ये ना बनते अज इत्थों तक गल ना जाती। मुख्य कारण यह वे कि साडे सियासी आगू साडियां सियासी पार्टियां उन्हां दा निशाना अपना राजभाग अपनी लुटमार लई सत्ता च रहना वो उन्हां लई सब तो प्रमुख सी इहदे करके पंजाब दे हितां दा लगातार नुकसान होंदा रहा। और जे असी कहीए कि कैप्टन अमरिंदर सिंह असी यह महसूस करिए कि जी बहुत वड्डी कोई कुरबानी दे वो कोई समर्था रखते ने या वो पंजाब लई कोई बहुत कुरबानी करन लई तैयार होणगे मैनू नहीं नज़र आउंदा। और जे सेंटर गवर्नमेंट ने तहैया कर लिया कि असी पंजाब च ये नहर बनाउणी है सेंट्रल गवर्नमेंट को ताकत हैगी कर सकते हैं बहुत कुछ कर सकते हैं और लेकिन जी गल उन्होंने करके दिखाया देखने वाली गल है कि सानू सिर्फ सियासी पार्टियां वल नहीं वेखना चाहिए सियासी पार्टियां पंजाब दी जिहड़ियां जे तुसीं सोचो कि प्रकाश सिंह बादल कुछ करनगे या सुखबीर सिंह बादल जिहड़े आप ही हिस्सेदार ने वो कुछ करनगे तुसीं कितें ये देखो जिहड़ी सेंटर गवर्नमेंट का एक मंत्री ये कह रहा है जी कि नहर पहला बनाओ और बाद पानी का फैसला बाद होएगा बिलकुल शेखावत जिहड़ा राजस्थान दे मंत्री है जदों उन्होंने बयान ही दिता कि SYL पहला बननी चाहिए है फिर मीटिंग करने की तो गुंजाइश कोई रह नहीं गई शेखावत ने तो दसता फैसला कि SYL पहला बननी चाहिए है। मैनू लग मैनू जो नज़र आ रहा है कि ये मीटिंगा का परपज सिर्फ ये वे कि सारिया धिरां नूं नहर बनाने लई तैयार किया जाए होर कोई परपज नहीं। रीजन बीइंग सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट भी यही है कि नहर बनानी है तुसीं गलबात दे नाल इन्हां नूं तैयार करो होर होर कोई दूजा कोई मसला नहीं है जदों राजसी तिरां राजसी आगू जदों बोधे हो जाण सारे और खड़े ना हो सकन किसे मुद्दे नूं लैके किसे खिते दे हितां नूं लैके फिर कोई तीजी ताकत भी उभर सकती है। इतने अगे पंजाब च आपां देखिया है पंजाब च जिहड़ा ये घल्लूघारा सी 20 साल भुगतिया हैगा उहदे च कोई अकाली दल या कांग्रेस का कोई रोल नहीं सी हैगा वो तीजी ताकत ही सी जिन्हें पंजाब नूं 15-20 साल इहो जे हालात चों कढ़िया। ये चलो साडी कुछ किस्मती कि असीं अज आराम नाल बैठे हुए हैं लेकिन जे ये हालात जे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जबरदस्ती कुछ करने की कोशिश की कर सकते हैं लेकिन उहदे नतीजे बहुत माड़े होंगे। ये सूबा सरहदी सूबा हैगा गवांढी देश जिहड़ा है वह हमेशा शरारत करने लिए तैयार हैगा और जे लोकल पापूलेशन ही तुहाडी सारी होस्टाइल हो जाए निराश हो जाए दुखी हो जाए फिर मेरे ख्याल दे विच उस सूबे नूं शांत रखना उहदे च शांति नूं बहाल रखना बहुत मुश्किल होएगा और ये कोई बहुत सियाणा फैसला भी नहीं होएगा कि थोड़े जे पानी लिए तुसी जे पंजाब तो ले भी जाओगे नाले देखो जबरदस्ती पानी एक इहो जी चीज़ है कि जिहनूं तुसी जबरदस्ती किवें लै जाओगे
कल कोई टक ला लेगा कि रोज चौथे दिन नहर टुटी हो करेगी सर तुम हमेशा ले सारी नहर के उ कोई 20-50 हज़ार फौज का बंदा नहीं खड़ा कर सकते ये नहर न चालू रखना है जी। सो मैनू जो नजर आ रहा है ये पता नहीं हम की सोच के लोग लगे हुए ने कि नहर बनाओ पानी अच्छा हम जो कैप्टन अमरिंदर सिंह ने एक बड़ी नवी गल कही कहते जी कि चाइना अपने बॉर्डर के डैम बना रहा है उन्होंने डैमों के बनने के नाल सतलुज और ब्यास के पानी काफ़ी घट जाएगा जे ये एक जिमें और रिपोर्ट्स है कि चाइना ऑलरेडी डैम बना रहा है जे वो डैम बन गए ना हिमाचल को पानी बहुत रह जाना है ना पंजाब को रह जाना है अगो वंडन का तो फिर कोई मसला ही नहीं रह जाना हालात आने वाले दिनों बन सकते हैं असि शायद अंदाजा नहीं ला सकते इतने बैठे हुए कि हो गए सो एक तुम होर देखो कि पंजाब के 128 साढ़े टोटल ब्लॉक ने उन्होंने 109 ब्लॉक जोड़े ने उन्होंने रेड डिकलेयर कर दिता गया कि जी इतने पानी जो ग्राउंड वाटर बहुत थले चला गया तुम इतने ट्यूबवैल ना लाओ ट्यूबवैल ना चलाओ जी ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਦੇਖੋ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਇੱਕ ਸਟੇਟ ਦਾ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈਗਾ ਇੱਕ ਸਟੇਟ ਆਪਣਾ ਥੱਲਿਓਂ ਗਰਾਊਂਡ ਵਾਟਰ ਪਾਣੀ ਕੱਢ ਕੱਢ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੁਰਾ ਹਾਲ ਕਰ ਲਿਆ ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਉਹ ਦਿਨ ਦੂਰ ਨਹੀਂ ਜਿਸ ਦਿਨ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਸਾਰੇ 128 ਬਲਾਕ ਹੀ ਰੈੱਡ ਹੋ ਜਾਣਗੇ ਔਰ ਇੱਥੇ ਜਿਸ ਸੂਬੇ 'ਚ 16-17 ਲੱਖ ਟਿਊਬਲ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਇਸ ਵੇਲੇ ਉਹਦਾ ਕੀ ਬਣੇਗਾ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਕਿੱਥੋਂ ਲੋਕ ਪਾਣੀ ਲੈਣਗੇ ਕਿੱਥੋਂ ਲੋਕ ਖੇਤੀ ਕਰਨਗੇ ਕਿੱਥੋਂ ਲੋਕ ਪੀਣ ਦਾ ਹੁਣ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਜਿਹੜੀ ਪੰਜਾਬ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਸਕੀਮ ਲੈ ਕੇ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੋਨ ਮਿਲ ਗਿਆ ਵਰਲਡ ਬੈਂਕ ਦਾ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਨੂੰ ਲੁਧਿਆਣਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਜਲੰਧਰ ਉਹ ਰਿਵਰ ਵਾਟਰ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਕਾਰਨ ਕਿ ਥੱਲੜਾ ਗਰਾਊਂਡ ਵਾਟਰ ਮਿਲ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ ਉੱਥੇ ਹੈ ਨਹੀਂ ਸ਼ਹਿਰਾਂ 'ਚ ਪਾਣੀ ਦੀ ਕਿੱਲਤ ਆ ਗਈ ਲੋਕ ਬਹੁਤ ਹਾਹਾਕਾਰ ਮਚਾ ਰਹੇ ਨੇ ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਦੇਖੋ ਕਿ ਇੱਕ ਸੂਬਾ ਆਲਰੇਡੀ ਪਾਣੀ ਦੀ ਸ਼ੋਰਟੇਜ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਲੰਘ ਰਿਹਾ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਪਾਣੀ ਖੋ ਰਹੇ ਹੋ ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਪੈਂਦੀ ਮਤਲਬ ਜਿਹੜੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਕੋਈ ਘਾੜੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਨੀਤੀ ਦੇ ਘਾੜੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਉਹ ਕੀ ਸੋਚ ਕੇ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਕੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸੋਚਣ ਦਾ ਢੰਗ ਹੈਗਾ ਜਾਂ ਕਿਵੇਂ ਇੱਕ ਸੂਬੇ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਇੱਕ ਪੀਸਫੁਲ ਸੂਬੇ ਨੂੰ ਖਰਾਬ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਮਤਲਬ ਮੇਰੀ ਸਮਝ ਤੋਂ ਇਹ ਗੱਲ ਸਾਰੀ ਬਾਹਰ ਹੈਗੀ ਓਕੇ ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੈਰੀ ਮਚ ਪ੍ਰਸ਼ ਜੀ ਜੋ ਕਮੈਂਟਸ ਹਰਕਮਲ ਜੀ ਨੇ ਕੀਤੇ ਜੋ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਸਥਿਤੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਲਾਕਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਜੇ ਆਪਾਂ ਜ਼ਮੀਨੀ ਹਕੀਕਤਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ 27ਵੀਂ ਸਦੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਨਹਿਰੀ ਪਾਣੀ ਦੇ ਨਾਲ ਸਜਾਈ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਇਸ ਵੇਲੇ 73ਵੀਂ ਸਦੀ ਜਿਹੜਾ ਪੰਜਾਬ ਹੈ ਉਹ ਟਿਊਬਵੈਲਾਂ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਸਿੰਜਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਇਹ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਵਾਸਤਵਿਕ ਸਥਿਤੀ ਹੈ ਇਸ ਸਥਿਤੀ 'ਤੇ ਜੇ ਪੰਜਾਬ ਕੋਲੋਂ ਹੋਰ ਪਾਣੀ ਖੋਇਆ ਜਾਂਦਾ ਤਾਂ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਕਿਹੋ ਜਿਹੀ ਹਾਲਤ ਹੋਏਗੀ ਕੀ ਜਿਹੜੇਗਾ ਟ੍ਰਿਬਿਊਨਲ ਦੀ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਨਵਾਂ ਟ੍ਰਿਬਿਊਨਲ ਬਣ ਕੇ ਨਵੇਂ ਸਿਰੇ ਤੋਂ ਜਾਇਜ਼ਾ ਲੈਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਮੁਲਕ ਦੇ ਅੰਦਰ ਚਾਹੇ ਆਪਾਂ ਸਟੇਟਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਲਈਏ ਚਾਹੇ ਸਦਭਾਵਨਾ ਦੀ ਸਮੁੱਚੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਗੱਲ ਕਰ ਲਈਏ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਵੀ ਅੱਛੇ ਰਹਿਣਗੇ ਔਰ ਕੋਈ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਪ੍ਰਵਾਨਿਤ ਹੱਲ ਵੀ ਨਿਕਲ ਸਕਦਾ ਜੇ ਧੱਕੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਪਾਣੀ ਖੋਇਆ ਗਿਆ ਤਾਂ ਜਿੱਦਾਂ ਹਰਕਮਲ ਜੀ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਫਿਰ ਇੱਥੇ ਸਥਿਤੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਉਹ ਕੋਈ ਦੋਸਤਾਨਾ ਮਾਹੌਲ ਦੀ ਬਜਾਏ ਕੁਝ ਹੋਰ ਹੀ ਮਾਹੌਲ ਹੋਏਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਪੰਜਾਬ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਭੁਗਤ ਭੁਗੀ ਹੈ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਸਥਿਤੀ ਦਾ ਜੀ ਪ੍ਰਾਸ਼ਾ ਜੀ ਪਹਿਲੇ ਇਹ ਗੱਲ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਹੈ ਕਿ ਜ਼ਬਰਦਸਤੀ ਕਰਨ ਨਾਲ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਅਨਰੈਸਟ ਹੀ ਕ੍ਰੀਏਟ ਹੋਏਗਾ ਔਰ ਇੱਥੇ ਦੀ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਅਨਸੈਟਲ ਹੋਏਗੀ ਲੇਕਿਨ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਗੱਲ ਹੈਗੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕਿ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਸੈਂਟਰ ਅਤੇ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਦੋਨਾਂ ਨੇ ਡੇਟ ਸੈੱਟ ਕਰਤੀ ਹੈ ਕਿ ਫਲਾਣੇ ਤਰੀਕ ਤੱਕ ਫੈਸਲਾ ਕਰ ਦਿਓ ਤਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਇਹ ਗੱਲ ਬੜੀ ਕਲੀਅਰ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਪਾਣੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਰਿਆਣੇ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਨੂੰ ਐਕਸੈਪਟ ਕਰਕੇ ਹੀ ਅੱਗੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਹਨ ਉਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੈ ਕਿ ਨਦੀ ਬਣਾ ਦਿਓ ਬਾਅਦ 'ਚ ਫੈਸਲਾ ਕਰ ਲਵਾਂਗੇ ਪੰਜਾਬ ਅਤੇ ਹਰਿਆਣਾ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਹਿੱਸਾ ਕਿੰਨਾ ਉਹ ਆਪਾਂ ਬਾਅਦ 'ਚ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਸੋ ਜਦੋਂ ਉਹ ਇਨ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਮੰਨੀ ਬੈਠੇ ਹੈ ਕਿ ਹਰਿਆਣੇ ਦਾ ਇਹ 'ਚ ਹਿੱਸਾ ਹੈਗਾ ਹਾਲਾਂਕਿ ਦੋ ਦਿਨ ਪਹਿਲੇ ਜਿਹੜੀ ਮੀਟਿੰਗ ਹੋਈ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਹਰਿਆਣਾ ਅਤੇ ਸੈਂਟਰ ਵਜ਼ੀਰ ਸ਼ੇਖਾਵਤ ਦੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬ ਨੇ ਆਪਣਾ ਸਟੈਂਡ ਲਿਆ ਹਰਿਆਣਾ ਨੇ ਆਪਣਾ ਲਿਆ ਔਰ ਸੈਂਟਰ ਨੇ ਆਪਣਾ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਸੋ ਮੇਰਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਸੈਂਟਰ ਪਹਿਲੇ ਹੀ ਮਣੇ ਬੈਠਾ ਹੈ ਕਿ ਹਰਿਆਣੇ ਦਾ ਇਹ 'ਚ ਹਿੱਸਾ ਹੈਗਾ ਔਰ ਦੂਜੀ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਅੱਗੇ ਕਿਵੇਂ ਗੱਡੀ ਚੱਲੇਗੀ ਇਹਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਕਰਨਾ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਜਿਹੜੀ ਡਿਸਕ੍ਰਿਮੀਨੇਸ਼ਨ ਹੈ ਉਹਦੀ ਝਲਕ ਸਾਫ਼ ਦਿਖਾਈ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ ਮੇਨ ਚੀਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ੁਰੂ 'ਚ ਰੇਤ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕਿ ਕੀ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਸਿਆਸੀ ਪਾਰਟੀਆਂ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਰੂਲਿੰਗ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਹੈ ਉਹ ਇਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੋਈ ਕੜਾ ਸਟੈਂਡ ਲੈਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹੋਏਗੀ ਦੇਖੋ ਜਗਤਾਰ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਜਾਣਦੇ ਸਾਰਾ ਜੱਗ ਜਾਣਦਾ ਹੈ ਕਿ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਚਾਹੇ ਉਹ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਪਬਲਿਕਲੀ ਕਹੀ ਜਾਣ ਮੋਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨਾਲ ਬਣਾ ਕੇ ਰੱਖੀ ਹੈ ਔਰ ਅੱਜ ਤੱਕ ਕਦੇ ਵੀ ਲਫ਼ਜ਼ ਵੀ ਮੋਦੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ
किसी भी इशू तो नहीं बोले हो और हुण भी जिले जाते okay. चाहे वह सेंटर का इशू होवे चाहे वह नैशनल का होवे चाहे वह चीन का होवे चाहे वह पाकिस्तान का होवे चाहे वह करतारपुर साहब का होवे उत्थे स्टैंड उही लैंदे है जिहड़ा कि सेंटर लैंदा है। तो मेरी ये मेरी और बाकी कई लोगों की यह जहाँ खदशा है कि कल कोई पंजाब विरोधी फैसला अगर सेंटर वालों आ जाता है तो कैप्टन की सरकार वालों ये कोई खास विरोध होना नहीं, इन्होंने चुप करे कहना अच्छा जी ठीक है विरोध दर्ज कर लो लेकिन अभी इन्होंने मनने को तैयार है तो जी अदालत के किसी होर पहलू ते करांगे गल। हाँ पंजाब दे जी प्राची प्राची तुसीं बहुत वड्डी गल कह रहे हो सर। मैं इस मुद्दे से एक सवाल जिहड़ा तुसीं अपनी गल जरूर कहो कैप्टन अमरिंदर बारे कह रहे हैं जो स्थिति बनी है तुहाडे मुताबिक यही है कि उही बोली पंजाब दे लोग भी जानते हैं कि जो मोदी बोलता है कैप्टन अमरिंदर बहुत सारे मुद्दों से उही बोली बोलते हैं। पंजाब दे दूजे दावेदार जिहड़े अपने आप नूं हितैषी कहिंदे आ अकाली दल है आम आदमी पार्टी है तिन्नी धिरां पंजाब दे विच मैं तुहाडे ते उन्होंने भी कमेंट्स लाना चाहुंदा गा जे अमरिंदर की गल करदे आ तां अकाली दल ते आप नूं किवें देखदे हो जे कोई इदां दा नाजुक फैसला आ जाता है। जी जगतार जी है कोई ढकी छुपी गल नहीं कि जे अमरिंदर सेंटर की सेंटर नवाज है तो अकाली दल तो पहले ही काणा होया पिया है उन्होंने बदले में बैठे है हिस्सेदार है जी दिल्ली जाए कुछ कह देंगे पंजाब गए कुछ कह देंगे और आम आदमी पार्टी की जी चढ़त है वो खत्म है वो बेचारे कित ना पंजाब के पिछे किसी चीज़ में इनफ्लुएंस कर सकते हैं ना ही उन्होंने कोई बात सुनता ना सेंटर से ना दिल्ली हूँ ये मेन जी सियासी पार्टियां हैं वो अकाली दल तो कांग्रेस ही है तो मैं समझदा कि दोनों में कोई भी इस उत्ते डटवा स्टैंड नहीं ले सकते सिर्फ वो लोगों को उल्लू बनाने लिए उन्होंने ये अखा पर्दा पाने लिए अपने अपने बंबास्टिक बयान देते हैं इतने अग लग जाएगी अभी खून की नदियाँ बहा देंगे एक कतरा दे देंगे पानी नहीं जान देंगे तो जिसल गल उ पहुँचती है उत्थे नज़र नहीं आते दिखते नहीं सवाए धरने छोटे मोटे जी प्राशि जी सर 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 एक छोटा जहा सवाल होर जिदा तुम गल कर रहे हो चाहे कैप्टन अमरिंदर है चाहे अकाली दल है मोदी के मद्देनजर इको सिक्के दो पहलू है एग्जैक्टली उही है जी बिल्कुल जी है सिर्फ इन्हों की लैंग्वेज डिफरेंट है वो जरा जे अकाली दल वाले संभल के बोलते क्योंकि वो समझते अभी सेंटर बैठे हैं साड़ी कि बीबी नूं बाहर कढ देवे मोदी और जोड़े अमरिंदर है वो कहें जी अभी कई काम कर रहे हैं पंजाब च होर ऐसे के मुकाबले चैनी इलैक्शन आने वाले है इन्हों का बना के रखो बाकी गलत आती जाती रही सरकार बचा के रखो अपनी जी और मैं तैनू दावे नाल कह सकता कि कल कोई जे कोई एंटी पंजाब कोई सेंटर वालों इस्तीफा आया या कोई एंटी पंजाब कोई फैसला आया तो अमरिंदर सरकार ने इससे सिर्फ वखावा करके चुप करके बह जाना और गड्डी अगे तोड़ लेनी। बहुत वड्डी गल तुसी प्रासे जी कह के जा रहे हो प्रोफेसर अमनजीत सिंह जी तुसी हरकमल जी के कमेंट्स भी सुने हैं और प्रासे जी ने जो कमेंट्स दिते है एस वाई एल के बारे में जिदा शेखावत ने कहा हालांकि मीटिंगा होनिया तुसी कमाल देखो कि शेखावत जिहड़ा कि सालस के तौर पर केंद्र वालों पार्टिसिपेट कर रहा है उन्हें कही दिता कि एस वाई एल तो बननी है हुण दोनों नूं सवाल है पंजाब ते हरियाणा नूं पंजाब नूं पड़ोस के किवें गल होनी उन्हां दे मूहरों इहो जी स्थिति दे विच है कि लगता पंजाब दीआं पोलिटिकल तरां स्टैंड लाए पैणगियां पंजाब दे हक दे विच तुसी भी पंजाब दीआं तरां नूं बहुत चंगी तरह नेड़ तों देखदे हो ये गल देखो कि पास विच की होया 2004 दे विच सिर सिंह दी गवर्नमेंट सी यही चीज सारिया पार्टिया ने असैम्बली ये गल पास की कि असी सारिया प्रतियां ओवर रूल करके असी न सारा चैप्टर लिखते वैल्यू कोई बहुत ही नहीं है कहना ये लगता कि जेड़ा तीन सूबिया ने बैठ के कोई फैसले आप ही वो फैसले लीगल नहीं है पर कि आप नहीं कहते कि सारिया पार्टियां ने यूनिवर्सली उदो स्टैंड लिया फिर ਹੁਣ ਇਹ ਵੀ ਜੀ ਸਰਕਾਰ ਜਿਹੜੀ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਦੀ ਗੱਲ ਕਹਿਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਿ ਉੱਥੇ ਵਿੱਚੇ ਬੈਠੀ ਹੋਈ ਆ ਬੀਬਾ ਅਮ੍ਰਿਤ ਬਾਦ ਬੋਲਦੇ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉਹ ਕਮਲ ਜੀ ਨੇ ਕਮਲ ਜੀ ਨੇ ਕਹੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਇਹ ਕਹਿੰਦਾ ਮਜਬੂਰੀ ਵੀ ਦੇਖੋ ਪੰਜਾਬ ਨਹੀਂ ਹੈ ਲੋਕ ਦੇ ਘਰਾਂ ਚ ਦੇਖੋ ਰਾਜਨੀਤਿਕ ਪਾਰਟੀਆਂ ਨੇ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਜੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣਾ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਗੱਲ ਦਾ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਇੰਨਾ ਹਾਟ ਪੋਟੈਟ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਰਾਜਨੀਤਿਕ ਰਾਜਨੀਤੀ ਕਰਨ ਇਸ ਮੁੱਦੇ ਦਾ ਹੋ ਗਿਆ बन जूगी ये नहीं कि अंदर खाते बैठ के कोई अंदरों अंदर ही दलाली कर दे समझौता कर लेंगे जब पंजाब के हितों वेच देंगे इन्ना सौखा नहीं
मोदी सरकार दे होंदे होए 2016 दे विच इसे रातों रात किते कि नहीं सारियां जमीनां वापस कीतियां 10-10 हज़ार रुपया कोलों भी दित्ते कि तुसीं आ लो इहनूं पूर लो ते अपणियां करो काम करो असीं असीं इह SYL नहीं चाहुंदे। उन्हां ने ते काम ही खत्म करता कि ना हो बांस ना वजू बंसरी जिहड़ी बणी बणाई जिहड़ी नहर सी उहनूं बंद करना शुरू करता और जमीन दित्तियां। कहण दा मेरा मतलब इह है जी जी मन लो जो ते हरकमल जी कह रहे आ ये हो जाता कि पार्टियां पंजाब नूं वेच दिंदियां जिहड़ियां राजनीतिक पार्टियां आ ਤੁਹਾਡਾ ਹੀ ਖਿਆਲ ਹੈ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬੀ ਇੱਕਦੇ ਦੁੱਧੂ ਆ ਜਾਂ ਇੰਨੇ ਮਰ ਚੁੱਕੇ ਆ ਇੰਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉਹ ਰੋਜ਼ ਆ ਤੇ 3 ਆਰਡੀਨੈਂਸਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਨੱਕ ਚ ਦਮ ਕੀਤਾ। ਇਸ ਲਈ ਇਹ ਗੱਲ ਮੰਨ ਲਓ ਕਿ ਇਹ ਪਾਰਟੀਆਂ ਕੁਛ ਵੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮਾਮਲੇ ਤੇ ਮੈਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਬਾਕੀ ਦਾ ਛੱਡ ਦੇ ਬਾਕੀ ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਤਬਾਹ ਕਰ ਦੇਣ ਲੁੱਟ ਕਰ ਵੀ ਰਹੀਆਂ ਪਰ ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇੱਡੀ ਵੱਡੀ ਮਜਬੂਰੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਨਹੀਂ ਹੋਣਗੀਆਂ ਵਿੱਚੇ BJP ਦੀ ਪਿੱਛੇ ਵੀ BJP ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਸੁਰ ਪੜਦੀ ਆ ਕਿ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਰਹਿਣਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜੇ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਐਨ ਮਾਸ ਇਹ ਵੱਡਾ ਇਕੱਠ ਹੋਊਗਾ ਇੱਥੇ ਅਫਸਰ 'ਚ ਹੋਊਗੀ ਇੱਕ ਬੂੰਦ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਜਾਊਗੀ। ਅੱਜ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਾਅਦਾ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਜਿੰਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਇਹ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੇ ਸੈਂਟਰ ਪਰ ਜੇ ਓਕੇ ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੈਰੀ ਮੱਚ ਕਰਦੇ ਆ ਸਿੱਧੂ ਸਾਹਿਬ ਜੇ ਧੱਕੇ ਨਾਲ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨਗੇ ਤਾਂ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਵਾਕਿਆ ਜੋ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਬਹੁਤ ਅਫਰਾ ਤਫਰੀ ਮਚੂਗੀ। थैंक यू वेरी मच हरकमल जी लास्ट कमेंट है इस मुद्दे पर मैं जरूर लेना चाहूँगा। इन्होंने BJP की गल भी की है भारतीय जनता पार्टी भी जिदा कोई पिछले दिनों तो बयान दे रही है कि नहीं पंजाब नाल धक्का हो रहा है कि जे SYL बनती है पंजाब का पानी खोया जाता है भारतीय जनता पार्टी पंजाब विधानसभा दियां अगलियां चोणां लड़ सकेगी जां जिदा प्रोफेसर मनजीत सिंह हुणी कह रहे हैं कि जिहड़ियां पंजाब दियां राजसी धिरां उन्हां दी मजबूरी है वो खड़नगियां जां सिर्फ जिदा उन्होंने पता कि बयानबाजी तक ही सीमित रहनगियां। जी हरकमल जी देखो मैं बिल्कुल जो प्रोफेसर मनजीत सिंह जी ने कहा मैं बिल्कुल इन्हां नाल सहमत हाँ। पहली गल तो ये कि राजसी पार्टियां जो मर्जी करन वो सौदेबाजियां करन वो समझौते करन वो डबल स्टैंडर्ड्स अपनाउन उहदा कोई फर्क नहीं पैंदा। मसला की पंजाब के लोग इनू एक्सैप्ट करनगे पंजाब के लोगों ने किसी कीमत पर एक्सैप्ट नहीं करना और तुसी कहिंदे हो कि BJP की अगली इलेक्शन लड़ सकेगी मैनूं लगदा किसी पार्टी ने इलेक्शन नहीं लड़ सकनी जे इस मुद्दे ते कांग्रेस या अकाली दल या जिन्ने भी समझौता किया या जिहड़ी जिहदी भी मठी चाल हुई लोगों ने अगली इलेक्शन च उन्हां पार्टियां नूं सामने नहीं कितें आउण देना कितें खलोण नहीं देना उन्होंने सारियां दा सफाया हो जाएगा उहदे च बराबर। ये अपने आप च बहुत वड्डा मुद्दा होएगा रीजन बीइंग कि पंजाब दे लोकां ने इस गल नूं किसे कीमत ते भी हजम नहीं करना हैगा कि पंजाब चों कोई नहर बनन दित्ती जाए और ऐसा वड्डा कल्लूकारा होएगा। मेरा भी अपना अंदाजा इहो ही है कि पंजाब दे लोक इस पंजाब दे पानी नूं हुण होर अगे पंजाब तों बाहर नहीं जाण दा जान देणगे और थैंक यू बहुत बहुत वड्डे खून खराबे च भी गल जा सकदी। थैंक यू वेरी मच प्रश जी लास्ट कमेंट तुहाडे इसे मुद्दे दे उत्ते की पॉलिटिकल पार्टियां पंजाब दे लोकां नूं फेस कर सकणगियां जे SYL निकलदी है संकेत दे प्रश जी जिथे तक सियासी पार्टियां दा सवाल है वो देखो तुसीं इह गल कि हर सियासी पार्टी का स्टैंड पंजाब च हो रहा है हरियाणे च हो रहा है दिल्ली च हो रहा है। हुण भाजपा ने अगर पंजाब च हैगी तां हुण जिहड़ी हरियाणे की सरकार वो भाजपा की है अगर वो भाजपा की सरकार जिहड़ी है हरियाणे की वो कह रही पानी सानूं दिओ अगर पंजाब की भाजपा कह रही कि साडे कोल पानी है नहीं तो अगर इन्हों का सेंटर हाई कमांड एक दबका मारूगा थोड़ा के मतलब इन्हें स्टैंड हो जाएगा डिफरेंट हो जाएगा। सिमिलरली कांग्रेस हाई कमांड या अगर केजरीवाल जो पहले कहना है कि दिल्ली का भी ये भी जीता है तुम यह देखो ना कि आम आदमी पार्टी का स्टैंड की है। मैं अपने दोस्त बादल दोस्त दोनों दोस्तों की इस गल तो सहमत है कि सियासी पार्टियां नहीं ये जोड़ा मुख्य रोल होएगा ना जी वो आम लोगों का होएगा कि वो इस चीज़ को एक्सैप्ट करते हैं कि नहीं करते अगर वो समझते हैं कि साढ़े जाती हो गई है ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਅਨਰਸ ਫੈਲੇਗਾ ਅਗਰ ਉਹ ਵੀ ਸਿਆਸੀ ਪਾਰਟੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਤਾਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਦੂਰ ਆ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਅਗਰ ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਅਪਸਾਈਡ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਜਾਂ ਅਨਰਸ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਫਿਰ ਸਿਆ ਤਾਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੁਕਸ ਤਾਂ ਵਿੱਚ ਹੀ ਰਹਿ ਜਾਣੇ ਫਿਰ ਕਿੱਥੇ ਹੋਏਗਾ ਕੰਮ। ਜੀ ਜੀ ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੈਰੀ ਮੱਚ ਸਤਲੁਜ ਜਮਨਾ ਲਿੰਕ SYL ਜਿੱਦਾਂ ਮੈਂ ਕਹਿ ਕੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਹੋਣੀ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੀ ਵੀ ਹੈ ਇਸ ਮੁੱਦੇ 'ਤੇ ਮੇਰੀ ਬੇਨਤੀ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰਕੇ ਸਾਡੇ ਬੁੱਧੀਜੀਵੀ ਸੀਨੀਅਰ ਜਰਨਲਿਸਟ हरकमल जी प्राशा जी प्रोफेसर मनजीत सिंह तिन्ने आए हैं उन्हों का धन्यवादी हाँ ही है। दर्शकों के लिए स्नेह पंजाब की एक हूक है आवाज़ है उम्मीद है तुम्हें अज की डिबेट पसंद आएगी
ते तुसी वध तों वध अपने जिहड़े कम्यूनीकेशन दे सोर्स जां उहनां ते शेयर भी जरूर करोगे क्योंकि मामला पंजाब दा है। इन्हां मुद्दयां ते आउण दे लई मैं तुहाडे वल्लों दुबारा एक बार अपने मेहमानां दा धन्नवादी हां ते इस दे नाल ही तुहाडे कोलों भी लवांगा इजाजत। सति श्री अकाल। साडा हर एक प्रोग्राम देखण ते साडे नाल जुड़न लई सबसक्राइब करो चैनल पंजाबी ते नोटिफिकेशन लई बैल आइकन वाले बटन ते क्लिक करो।